الرحمن الرحیم السلام علیکم سٹوڈنٹس تو کیسے ہیں آپ سب سٹوڈنٹس تو اللہ تعالی ہمیشہ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے تو چلیں نیکسٹ ہم نے اپنی ایگزامپل ون سٹارٹ کرنی ہے اس چپٹر کی تو چلیں سٹارٹ کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم یہاں سے دیکھیں این آئیڈینٹیٹی وچ اکر ان دی کوانٹم تھیورم آف فوٹو آئنائزیشن از یہ دیا ہوا ہے وچ از اکول ٹو اس کے ویئر اے اینڈ بی آر ریئل ویریفائی دی ابو ریزلٹ اس میں کیا کہہ رہے ہیں کہ اس کو پروف کرو اس کے اکول تو دیکھیں لیفٹ ہینڈ سائڈ لے لی کنسیڈر کر لیں یہ والی ٹرم دیکھیں یہ والی ٹرم کنسیڈر کر لی اب اس پہ ٹیک لوگ اینڈ اینٹی لوگ تو کیا کریں گے یہ ایکسپوننشیل آف لوگ اپلائی کیا جب اس پہ اور ہمارے پاس کیا ہے فنکشن ایوٹا اے مائنس ون اوور ایوٹا اے پلس ون اور یہ ایوٹا بی تو یہ لوگ کی پراپرٹی اگر کوئی پاور ہو تو وہ اسٹارٹ میں آ جاتی ہے تو یہاں کیا آ جائے گا ایکسپوننشیل آف یہ اسٹارٹ میں آ جائے گی ایوٹا بی لوگ لاگ ایوٹا اے مائنس ون اوور ایوٹا اے پلس ون اب اس ایکویشن کو نام دے دیں ایکویشن ون کا اب کنسیڈر کر لیں صرف یہ والی اندر والی چیز یہ والی چیز کنسیڈر کر لیں ہم نے یہ فائنڈ آؤٹ کریں گے اب ٹھیک ہے تو ناؤ کنسیڈر لاگ ایوٹا اے مائنس ون اوور ایوٹا اے پلس ون تو دیکھیں لوگ کی پراپرٹی اگر لوگ میں کوئی دو ٹرمز آپس میں ڈیوائڈ ہو رہی ہوں تو وہ مائنس میں لکھی جاتی ہیں ٹھیک ہے تو لوگ ایوٹا اے مائنس ون مائنس آ جائے گا لوگ ایوٹا اے پلس ون ہم نے پیچھے پریویس ویڈیو میں بھی پڑھا کہ جو لوگ زی ہوتا ہے وہ ایکول ٹو ہوتا ہے لوگ زی کے موڈ کے ٹھیک ہے لوگ زی موڈ کے ایکول ہوتا ہے پلس ایوٹا ٹین انورس y بائی ایکس ہوتا ہے یہاں جو ٹین انورس y بائی ایکس ہے نا یہ اس کو آپ تھیٹا بھی لکھ سکتے ہیں پلس ایوٹا تھیٹا تو یہ ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں دیکھیں اس پراپرٹی 3 میں ہم نے پڑھا ہے لاگ زی از اکول ٹو لاگ زی موڈ پلس ایوٹا تھیٹا اور تھیٹا ہم جانتے ہیں اس کے ایکول ہوتا ہے تو اب اس کو دیکھتے ہوئے اس پہ یہ اپلائی کریں تو دیکھیں یہ لاگ زی ہے یہ ہمیں سارا ایوٹا اے مائنس ہے اور یہ ایوٹا اے پلس ہے یہ کیا ہے زی ہے زیڈ دیا ہوا ہے تو اس پہ اب فارمولا اپلائی کریں دیکھیں لاگ زی کا موڈ آئے گا اس پہ تو دیکھیں لاگ اب یہ زیڈ ہے تو اس کا موڈ کیا آئے گا ادھر کیا ہے یہاں ایکس آپ کے پاس کیا ہے ایکس مائنس ون ہے اور وائی کیا گیون ہے اے گیون ہے اسی طرح ادھر دیکھ لیں یہاں ایکس کیا ہے ون ہے اور وائی کیا ہے اے ہے تو یہاں اب اس کا موڈ کیا آ جائے گا ون مائنس ون کا اسکیئر پلس اے کا اسکیئر ون پلس اے اسکیئر ٹھیک ہے اور پلس ایوٹا بھی ہم جسٹ اس کو سولو کر رہے ہیں پلس ایوٹا ٹین انورس وائی بائی ایکس تو ٹین انورس یہاں وائی کیا ہے اے ایکس کیا ہے مائنس ون تو وائی بائی ایکس کرو اے ڈیوائڈ مائنس ون کرا تو کیا آیا مائنس اے آیا تو یہ ایک ہم نے سولو کر لیا اور یہ مائنس اب اس لاگ اس کے لیے دیکھ لیں اس کا موڈ لیں لاگ زی کا موڈ آئے گا نا اس کا موڈ لیں یہاں ون کا اسکیئر پلس اے کا اسکیئر آ جائے گا ون پلس اے کا اسکیئر آ جائے گا اور پلس ایوٹا یہاں ٹین انورس کریں اس کا ٹین انورس کیا آ جائے گا ٹین انورس یہاں وائی اے ہے ایکس ون ہے تو وائی بائی ایکس کیا آ جائے گا اے آ جائے گا ٹین انورس اے اب ہم اس کی بریکٹس جو ہیں وہ اوپن کر دیتے ہیں یہ سارا ایز اٹ از لکھا جائے گا یہ بریکٹ اوپن کی تو یہ اس طرح آ گیا اور یہ پلس والا سائن مائنس ہو گیا مائنس ایوٹا ٹین انورس اے اب یہاں سے دیکھ سکتے ہیں آپ یہ مائنس کا یہ پلس کا ہے تو یہ دونوں کینسل ہو گئے تو یہاں سے کیا بچا ایوٹا ٹین انورس مائنس اے ٹھیک ہے اور یہ والی ٹرم بچی مائنس تو یہ آ گیا اب یہاں سے دیکھیں جو یہ والی چیز ہے نا ٹین انورس مائنس اے ٹھیک ہے جو یہ آپ کو نظر آ رہی ہے یہ والی چیز ٹین انورس مائنس اے یہ کس کے ایکول ہوتی ہے یہ ایکول ہوتی ہے پائے مائنس ٹین انورس اے کے ایکول ہوتی ہے ٹھیک ہے یہ ہم سیکنڈ ایئر میں پڑھ کے آئے ہیں اس کے بعد مائنس ایوٹا یہ اسی طرح آ گیا ٹین انورس اے اب یہاں سے دیکھیں اس ایوٹا کو اندر ملٹی پلائی کروا دیں ایوٹا پائے مائنس کیا ہو گیا ایوٹا ٹین انورس اے ٹین انورس اے اور مائنس ایوٹا ٹین انورس اے تو یہ والا اس کے بعد یہ نیکسٹ دیکھیں ایوٹا پائی اسی طرح اور مائنس ون کیا ہوتا ہے مائنس ٹو ایوٹا اور ٹین انورس اے آ گیا اب یہاں سے آپ دیکھ سکتے ہیں ٹو ایوٹا اگر میں کامن لوں تو کیا آئے گا اب دیکھیں یہاں سے جب ٹو ایوٹا کامن لیا تو پائے ایوٹا تو کامن یہاں ٹو نہیں ہے نا تو ٹو اس کے ڈیوائڈ میں چلا جائے گا تو پائے بائی ٹو مائنس اے ٹو ایوٹا تو باہر آ گیا تو یہ کیا بن گیا ٹین انورس اے بن گیا اب ہم جانتے ہیں کہ ٹو ایوٹا پائے بائی ٹو مائنس ٹین انورس کریں تو وہ ایکول ہوتا ہے کوٹ انورس اے کے ایکول ہوتا ہے یہ ہم نے کیا فائنڈ آؤٹ کیا ہے لاگ ایوٹا اے مائنس ون اوور ایوٹا اے پلس ون اس کی ویلیو ہم نے یہ فائنڈ آؤٹ کیا ہے ٹھیک ہے اب دیکھیں اس کی ویلیو ہم نے فائنڈ آؤٹ کر لیا تو اس کو اس ایکویشن میں جسٹ پٹ کرنا ہے نیکسٹ اسٹیپ میں تو پٹنگ ان ایکویشن ون تو دیکھیں جسٹ ہم نے اب یہ ویلیو یہاں پٹ کرنی ہے تو کیا بن جائے گا ایکسپوننشیل آف کیا ہے ہمارے پاس ایوٹا بی اور لوگ ایوٹا اے کیا آیا ہے ہمارے پاس سارا ٹرم ٹو ایوٹا کوٹ انورس اے آیا ہے
तो ये हमने जस्ट यहाँ पुटिंग कर दी और ये इस तरह ब्रैकेट बंद। अब देखें ये आयोटा और आयोटा मल्टीप्लाई हो गया, आयोटा स्क्वायर बन गया और आयोटा स्क्वायर हम जानते हैं माइनस वन के इक्वल हो गया। तो ये किसके इक्वल, अब इस एक्सपोनेंशियल को ना इस तरह भी लिख सकते हैं। देखें एक्सपोनेंशियल को ई की पावर लॉग इस तरह लिख लें या एक्सपोनेंशियल ऑफ इस तरह या एक्सपोनेंशियल ऑफ लॉग इस तरह ले लें, तो वो बात एक ही है। ठीक है, एक्सपोनेंशियल को इस तरह लिख लें बात एक है, जो कि हमने यहाँ काम किया था टेक एंटी लॉग एंड लॉग यहाँ लिया था। ठीक है, तो यहाँ ई की पावर में भी इसको लिख सकते थे आप, तो इसको ई की पावर एटा भी यहाँ से क्या गया एक्सपोनेंशियल ऑफ ये जो माइनस वन बना ये माइनस टू बी कॉट इनवर्स क्या आ गया ए आ गया। ये हमने बुक में देखें प्रूफ करना था जो कि आ गया। मैंने आपको बताया कि इसको इस तरह लिख लें, ठीक है, ई की पावर में लिख लें। इस एक्सपोनेंशियल को आप ई की पावर में सारा ही लिख सकते हैं माइनस टू बी कॉट इनवर्स ए। ठीक है, तो वो आपकी मर्जी है। तो ये इस तरह लिख लें, इस तरह लिख लें बात एक ही है। तो इस तरह से हमारी एग्जाम्पल वन सोल्व हुई। नेक्स्ट एग्जाम्पल टू देखें, प्रूफ डैट, इसमें भी प्रूफ दिया हुआ है, इसको हम लेंगे और इसके इक्वल प्रूफ करेंगे। तो देखें रियल ऑफ वन प्लस आयोटा की पावर लॉग क्या है, लॉग वन प्लस आयोटा और विच इज इक्वल टू दिस वन। तो स्टेप वन देखें कंसीडर कर लिया लेफ्ट हैंड साइड, कंसीडर ये कि आप इस पे भी क्या किया, जो हमने लेफ्ट हैंड साइड कंसीडर किया इस पे क्या किया टेक एंटी लॉग एंड लॉग। तो जो कि हम किस तरह लेते हैं, ये एंटी लॉग हो गया और ये ऊपर इसका लॉग, लॉग इंटू दिस टर्म, ये वन प्लस आयोटा और वन प्लस आयोटा की पावर में क्या ऊपर लॉग वन प्लस आयोटा। तो इस तरह से लिखा हुआ है, देखें लॉग की प्रॉपर्टी होती है लॉग की पावर में भी लॉग पड़ा हुआ है तो ये लॉग स्टार्ट में आ जाएगा। तो क्या आ जाएगा, ई की पावर लॉग वन प्लस आयोटा, वन प्लस आयोटा और लॉग वन प्लस आयोटा हो जाएगा। तो मतलब एक साथ आ जाएगा ये दोनों इस तरह से। नेक्स्ट, अब ये दो दफा लॉग है तो ई की पावर इसको इस तरह लिख सकती हूँ लॉग वन प्लस आयोटा और इसका क्या आ जाएगा होल का स्क्वायर आ जाएगा, क्योंकि टू टाइम्स है लॉग, लॉग की दो टर्म थी सेम तो उसका स्क्वायर आ गया। नेक्स्ट स्टेप बुक में किस तरह किया हुआ है हम जानते हैं, लॉग जी किसके इक्वल होता है, लॉग जी के मॉड के इक्वल होता है और प्लस आयोटा थीटा के इक्वल होता है। और ये लॉग जो जी का मॉड है प्लस आयोटा थीटा किसके इक्वल होता है टेन इनवर्स वाई बाय एक्स के इक्वल होता है। तो देखें जो ई की पावर में ना ये चीज़ इस पर भी यही अप्लाई होगा, तो हम ये ले लेते हैं जस्ट इसका ऊपर वाला लॉग वन प्लस आयोटा। ठीक है, तो इसका देखें अब लॉग जी का मॉड इसका जी का, अब यहाँ देखें वन प्लस आयोटा में एक्स क्या है यहाँ वन और वाई क्या है वन, तो इसका ये जी है ये सारी टर्म क्या है जेड है, तो इसका जी का मॉड क्या आ जाएगा वन प्लस वन, वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर तो स्क्वायर रूट टू प्लस आयोटा टेन इनवर्स क्या होता है वाई बाय एक्स, जो कि वाई बाय एक्स करेंगे तो वन आ जाएगा। तो यहाँ से क्या आया हमारे पास लॉग स्क्वायर रूट टू प्लस ये आयोटा टेन इनवर्स वन क्या होता है पाई बाय फोर होता है पाई बाय फोर। तो अब आप इसकी जगह पे ये सारा पुट कर देंगे इधर, तो हमारे पास क्या आएगा ई की पावर है लॉग वन प्लस आयोटा की जगह पे क्या पुट करना है लॉग स्क्वायर रूट टू, लॉग स्क्वायर रूट टू प्लस आयोटा पाई बाय फोर और इसका क्या आ जाएगा होल का स्क्वायर आ जाएगा। तो इस तरह से बुक में उन्होंने ये स्टेप बनाया हुआ है। तो नेक्स्ट देखें टू के ऊपर स्क्वायर रूट है तो इसका मतलब इसकी पावर वन बाय टू है, तो लॉग की प्रॉपर्टी है पावर स्टार्ट में आ जाती है। तो ई की पावर इसकी पावर वन बाय टू स्टार्ट में आ जाएगी और बाकी लॉग टू ठीक है प्लस आयोटा पाई बाय फोर और इसका होल स्क्वायर इसी तरह। तो इस तरह आ गया, यहाँ से हमें नजर आ रहा है कि क्या बन रहा है ए प्लस बी का होल स्क्वायर बन रहा है, जो कि किसके इक्वल है ए स्क्वायर प्लस टू ए बी प्लस बी स्क्वायर। ई की पावर है ये फर्स्ट टर्म का स्क्वायर क्या आया वन बाय फोर लॉग टू, मतलब लॉग टू का स्क्वायर, इसको मैं टू टाइम्स लिख सकती हूँ लॉग टू लॉग टू। ठीक है, तो वही मैंने लिखा और प्लस अब सेकेंड टर्म का स्क्वायर क्या आएगा आयोटा का स्क्वायर और पाई का स्क्वायर ओवर फोर का स्क्वायर क्या होता है सिक्सटीन और प्लस टू ए बी, मतलब टू और ए क्या है हमारे पास वन बाय टू लॉग टू और बी क्या है आयोटा पाई बाय फोर, तो टू ए बी। अब नेक्स्ट इसको सॉल्व कर लेना ए की पावर वन बाय फोर लॉग टू इसी तरह प्लस प्लस ये आयोटा स्क्वायर की वैल्यू क्या होती है माइनस वन, तो माइनस पाई स्क्वायर ओवर सिक्सटीन आ जाएगा और ये टू टू से कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ से क्या आ गया ये प्लस है और यहाँ से क्या आ गया ये वाला आयोटा स्टार्ट में आ गया आयोटा लॉग टू और ये वाला पाई बाय फोर। अब यहाँ से देखें ए की पावर में रियल पार्ट भी और ये इमेजिनरी पार्ट भी है, तो यहाँ से मैं इसको अलहदा अलहदा कर सकती हूँ। तो देखें ए की पावर में वन बाय फोर लॉग टू और ये माइनस पाई स्क्वायर बाय सिक्सटीन, इसको मैं अलहदा कर देती हूँ इंटू ई की पावर में या आयोटा लॉग टू और पाई बाय फोर को अलहदा कर देती हूँ।
ठीक है, तो ये आ गया। अब देखें यहाँ छोटा सा माइनर सा कॉन्सेप्ट है। अब हमें पता है ना कि अगर लॉग टू हो और उसकी पावर में कोई टर्म हो जिस तरह ए है, तो ये स्टार्ट में आ जाता है, ए क्या हो जाएगा, लॉग टू हो जाएगा। ठीक है, इस तरह से हो जाएगा। मतलब ये क्या है, ये बेस है और ये इसकी पावर है, तो स्टार्ट में आ गया ना, वही काम इधर करना है। देखें यहाँ ये दो लॉग है ना, तो ये बेस है और इस सारी टर्म को इसकी पावर में लेके जाना है। इसको बेस कंसिडर कर लो और इस सारे को इसकी पावर में ले जाओ, तो क्या बनेगा, e की पावर ये log 2, ठीक है, log 2 और 1/4 log 2 को इसकी पावर बना दो, तो log 2 की पावर में आ जाएगा 1/4 log 2। ठीक है, तो ये log 2 की पावर में ये सारी चीज़ माइनस पाई स्क्वायर बाय 16 इसी तरह, और इंटू ई की पावर एटा log 2 पाई बाय 4। तो मैं उन्होंने क्या दिया हुआ है कि रियल पार्ट ऑफ दिस वन, मतलब इसका आप यहाँ ओपन करेंगे ना, इसको ई की पावर योटा पाई बाय 4 लॉग 2 को ओपन करेंगे आयलर्स फार्मूला के जरिए। ठीक है, तो इसमें से हमने जस्ट रियल पार्ट करना है, तो यहाँ से तो ई और लॉग कैंसिल हो जाएंगे ईच अदर, तो हमारे पास जस्ट रियल पार्ट हमने लेना है, तो वो मैं अभी कर लेती हूँ फिर बताती हूँ आपको। तो देखें जैसे मैंने बताया ये लॉग ई से कैंसिल हो गया, ये कैंसिल कर दिया, तो 2 की पावर 1/4 लॉग 2, यहाँ ये माइनस पाई स्क्वायर बाय 16 भी तो ई की पावर में है, तो वो मैंने अलहदा कर दिया, ई की पावर माइनस पाई स्क्वायर बाय 16 अलहदा कर लिया, इनटू इस पे आयलर फार्मूला मैंने लगा दिया। ठीक है, ई की पावर आयोटा और ये सारा क्या कंसिडर किया है, वाई, तो कोज वाई प्लस आयोटा साइन वाई गया। नेक्स्ट ये 2 की पावर 1/4 लॉग 2 इसी तरह, पहले हमने ई की पावर में इन दोनों टर्म्स को अलहदा अलहदा करना है, फिर ई की पावर का, फिर ये लॉग और एंटी लॉग एक दूसरे से कैंसिल होगा और फिर ये इस तरह बचेगा यहाँ आपका। ठीक है, फिर यहाँ इस तरह बचेगा और इनटू ये अंदर मल्टीप्लाई करवाया इसको अंदर और इसको अंदर। तो देखें बुक में तो उन्होंने हमें रियल पार्ट कहा था, रियल पार्ट ऑफ 1+8 की पावर लॉग 1+8, तो इसमें से 2 की पावर 1/4 लॉग 2 ये तो हमें नजर आ रहा है सारा रियल है, इनटू इसको अंदर मल्टीप्लाई करवाया तो ये सारा भी क्या है, रियल है। तो जस्ट हमने रियल पार्ट ले लिया प्लस एटा, और ये जो इमेजिनरी पार्ट है ना सारा, ये नहीं लिया, ये छोड़ दिया, क्योंकि हमें उन्होंने पूछा ही जस्ट रियल पार्ट था, तो इस तरह से ये क्वेश्चन हुआ। अब देखिए बुक में भी ना एक जगह मिस्टेक है, यहाँ मैं आपको बता देती हूँ। अब देखिए बुक में भी यहाँ मिस्टेक है, यहाँ ई की पावर ये लॉग 2 ये बेस और ये इसकी पावर बन गई, ये बात समझ आ गई हमें, ई की पावर में। अब यहाँ ई की पावर में माइनस पाई स्क्वायर बाय 16 है ना, और इसको जब ओपन किया ई की पावर योटा पाई बाय 4 लॉग 2 को, तो उन्होंने उसको भी ऊपर ही लिखा हुआ है ब्रैकेट, तो ये मिस्टेक है, ये ना नीचे आएगी ये सारी टर्म यहाँ नीचे आएगी ब्रैकेट में। ठीक है, ये वाली सारी टर्म यहाँ नीचे लिखी जाएगी ब्रैकेट में, फिर हम ई की पावर माइनस पाई स्क्वायर बाय 16 को अंदर दोनों से इससे भी और इससे भी मल्टीप्लाई करवाएंगे और फिर जस्ट रियल पार्ट सारा ले लेंगे, तो इस तरह से हमारी एग्जांपल 2 सॉल्व होगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने अपनी एग्जांपल दोनों जो सॉल्व की, देखिए इसमें बुक में थोड़ी थोड़ी मिस्टेक है जो इस तरह कन्फ्यूज़ करती हैं स्टूडेंट्स को, तो ये आप देख लीजिए, बाकी इसमें नीचे यहाँ सब ठीक लिखा हुआ है। नेक्स्ट वीडियो में अपनी एग्जांपल्स नेक्स्ट करेंगे और ये इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। इसी के साथ एक अच्छी बात शेयर कर रही हूँ आपसे कि खूबसूरती की तलाश में हम चाहे पूरी दुनिया का चक्कर लगाएं, लेकिन अगर वो हमारे अंदर नहीं तो कहीं नहीं मिलेगी। तो नेक्स्ट वीडियो तक अपना बहुत सा ख्याल रखिए, दुआओं में याद रखिए, अल्लाह हाफिज़।